व्हाट्स अप गाइस, I'm Eken H9R और इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने वाले हैं Eken H9R एक्शन कैमरे का। ये कैमरा मुझे भेजा है banggood.com ने, सो थैंक यू Banggood। सो स्टार्टिंग विद अनबॉक्सिंग, बॉक्स के फ्रंट पे एक्शन कैमरे के कुछ हाईलाइटिंग पॉइंट्स मेंशन है, लाइक इसमें वाईफाई है, वाटरप्रूफ है, 4K अल्ट्रा एचडी रिकॉर्ड करता है और इसमें 12 मेगापिक्सल का सेंसर है। देन राइट साइड में बॉक्स के कंटेंट्स लिखे हैं। बैक में एक्शन कैम के स्पेक्स लिखे हैं, लाइक ये 4K रिकॉर्ड करता है 25 FPS पे, 2.7 के 30 FPS पे, 1080p 60 और 30 FPS पे एंड 720p 120 FPS पे। इसमें सुपर वाइड एंगल लेंस है 170 डिग्री का और ये वाटरप्रूफ है अप टू 30 मीटर। इसमें 1050 mAh की बैटरी है, जो कि अगर आप 4K रिकॉर्ड करते हो तो आराम से आप 50 मिनट तक रिकॉर्ड कर पाओगे बिना किसी दिक्कत के। ओके, तो आप जल्दी से बॉक्स को खोल लेते हैं और देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं। क्विक, तो ये सारी चीज़ें हमें मिल जाती हैं बॉक्स के अंदर और ये बहुत सारी चीज़ें हैं। यहाँ एक USB केबल है, एक स्ट्रैप, एक यूज़र मैनुअल और एक रिमोट कंट्रोल है और बहुत सारे माउंट्स हैं। तो ये बात थी एसेसरीज की। अब बात करते हैं अपने मेन प्रोडक्ट एक्शन कैमरे की। सो ये हमारा एक्शन कैमरा, ये ऑलरेडी वाटरप्रूफ केस में है, तो सबसे पहले से केस से बाहर निकाल लेते हैं। ओके, सो दिस इज हाउ इट्स लुक लाइक। साइज में ये काफ़ी छोटा है और बिल्ड क्वालिटी इसकी काफ़ी अच्छी है। लेट्स टॉक अबाउट इट्स फिजिकल अपीयरेंस नाउ। फ्रंट में हमें ईकन की ब्रांडिंग और पावर और मोड बटन मिल जाता है। देन राइट में HDMI पोर्ट, USB पोर्ट, माइक्रो SD कार्ड स्लॉट है। देन बैक में 2 इंच की LCD स्क्रीन है, जो कि टच स्क्रीन नहीं है। देन अप एंड डाउन एरो की, नीचे बैटरी का कंपार्टमेंट है और ऊपर शटर बटन है। दैट वाज ऑल अबाउट द फिजिकल अपीयरेंस। अब हम कैमरे को स्टार्ट कर लेते हैं। तो ये अभी फोटो मोड में है, हम सीधा सेटिंग्स में चलते हैं। ओके, सो यह वीडियो रेजोल्यूशन यहाँ पे 1080p 60 FPS, 1080p 30 FPS, 4K 25 FPS, 2.7 के 30 FPS एंड 720p 120 FPS। इन सभी रेजोल्यूशन में ये वीडियो शूट कर सकता है। देन लूपिंग वीडियो, टाइम स्टैम्प, एक्सपोजर, फोटो रेजोल्यूशन, 12 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल, 5 मेगापिक्सल, 4 मेगापिक्सल, अलग अलग रेजोल्यूशन में ये फोटो क्लिक कर सकता है। देन बर्स्ट फोटो मोड, टाइम लैप्स, कंटिन्यूअस लैप्स, पावर फ्रीक्वेंसी, लैंग्वेज, डेट एंड टाइम, साउंड इंडिकेटर, अपसाइड डाउन, स्क्रीन सेवर, पावर सेवर, फॉर्मेट, रीसेट एंड वर्जन। सो दैट वाज ऑल अबाउट द अनबॉक्सिंग एंड इट्स टाइम फॉर द मेन पार्ट, द रिव्यू। तो अब आगे रिव्यू पार्ट आएगा, जैसे मैंने काफ़ी सारी क्लिप शूट करी हैं अलग अलग रेजोल्यूशन में। सभी रेजोल्यूशन को मैंने नीचे लिख दिया था कि आपको पता चल जाए कौन सी क्लिप कितने रेजोल्यूशन पे शूट करी गई है। और मैंने इन क्लिप्स को बिल्कुल भी एडिट नहीं किया है, लाइक ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट बिल्कुल भी किसी का नहीं छेड़ा है और ना ही इन्हें स्टेबलाइज किया है, ताकि आपको पता चल जाए कि एक्चुअली में एक्शन कैमरा से कैसा शूट होता है। और रिव्यू के पार्ट से पहले अगर तुमने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार लाइक कर दो। टारगेट रखते हैं हम 50 लाइक्स का। और अगर तुम यहाँ पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक कर दो, ताकि तुम्हें नोटिफिकेशन आ जाए जैसे ही मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ। एंड अगर आपको इस एक्शन कैमरा को खरीदना हो तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से खरीद सकते हो। और अब एंजॉय करो। It's burning low.